मुख्तलिफ चीजों की अपनी अपनी तासीर होती है। आग गर्म होती है, बर्फ ठंडी होती है, पानी गीला करता है। अब कोई बंदा कहे जी कि मैं पानी में भी रहूं गीला भी ना हूं, ये कैसे होगा? आग के पास भी बैठूं गर्मी भी ना आए तो आग कैसी? जी बर्फ हाथ में पकड़ूं ठंडी ना लगे, भाई बर्फ कैसी? तासीर है उसकी। जिस तरह हर चीज की मादी तौर पर तासीर है, इसी तरह गुनाह की ये तासीर है कि बंदा का दिल परेशान रहता है। www.darsequran.com